हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ सारे भाई ठीक होंगे। जो ठीक ना उसके लिए दुआ करते हैं वो ठीक रहे। तो भाई आज हम आपको क्या दिखाने वाले हैं। आज इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि आप अपनी बाइक का, अगर आपकी बाइक का टायर फट जाता है, मतलब इतना ज़्यादा नहीं कि आप सोचो बिल्कुल फट गया, उसको भी ठीक करेंगे, नहीं, थोड़ा बहुत जो फट जाता है 2 आंगल 3 आंगल जितना भी। तो कई बार क्या होता है, इस कंडीशन के अंदर आपको पंचर वाला मना कर देता है कि भैया इसका कोई जुगाड़ नहीं है, आपका टायर चेंज होगा, टायर डालना पड़ेगा। तो हम आपको दिखाने वाले हैं आज इस वीडियो के अंदर कि किस तरीके से आप उस टायर को रिपेयर करा सकते हो। और आप मिस्त्री को बोल सकते हो भैया ये वीडियो देखो और आप ये टायर इस तरीके से मेरा रिपेयर कर दो, तो बंदा रिपेयर करेगा आपका टायर। और आपका वही टायर, मैं ये कह रहा हूँ, वही टायर अगर आपका जितने दिन का उसमें माल बच रहा होगा इतने दिन आपका चलेगा और कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं भाई गारंटी ले रहा हूँ इस बात की। तो देखिए आगे वीडियो में किस तरीके से हम उस टायर को रिपेयर करते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो।